हमारे बच्चे को संडे को रात में बोतल का ढक्कन निकल गया, निकालने में उसे ब्लड आया। रात में मैंने लोकल डॉक्टर को दिखलाया, उन्होंने बोला कि आप कहीं और लेके चल जाइए। मैं जो है कि थोड़ा नॉलेज ली, वत्स्य हॉस्पिटल का थोड़ा नाम आया हमें, वत्स्य चिल्ड्रन हॉस्पिटल, जो काफ़ी अच्छा मैनेजमेंट हमें समझ में आया। पहले तो हमने यहाँ एडमिट कराया। एडमिट कराने के बाद हमने जब यहाँ देखा तो यहाँ तो मैं बहुत बेहतर रहा, इसलिए मैंने डॉक्टर साहब का जो है धन्यवाद करना चाहते हैं।